छोड़ दिया है। तो अब मैं इसमें थोड़ी से मसाले शामिल करूँगी। मसाले में मेरे पास है ये तकरीबन आधी चम्मच मेरे पास सफ़ेद मिर्च है और तकरीबन 1 चम्मच मेरे पास काली मिर्च है। ये दोनों मैं इसमें शामिल कर दूँगी, सफ़ेद मिर्च और काली मिर्च ये दोनों शामिल कर दूँगी। साथ ही इसमें मैं थोड़ी सी हरी मिर्चें शामिल करूँगी और इसको थोड़ा सा मैं काली मिर्च और सफ़ेद मिर्च के साथ भूनूँगी। इसमें मैं तकरीबन 1 चम्मच जो है वो इसी स्टेज पे इसमें मैं नमक का भी शामिल करूँगी। तो ये तकरीबन मैं 1 चम्मच इसमें नमक शामिल कर रही हूँ।